बीप का प्रॉब्लम हो रहा है, जैसे आप देख सकते हैं। इसे ऑन करते हैं। ये डेल का लैपटॉप है, बोस्ट्रोस 3000 सीरीज है, AMD E1। ये देख रहे हैं बीप कर रहा है। देख लिया आपने, ये बीप हो रहा है। अब इसे देखते हैं ये बीप क्यों हो रहा है। सबसे पहले इसे बंद करेंगे, इसके बाद इसे खोलते हैं। सबसे पहले कीबोर्ड निकाल रहे हैं। नट सारा खोलना होगा। उसके बाद ये जितना भी ये टच पैड का है इसे निकाल देना है। उसके बाद ये पावर स्विच का है, इसे भी निकाल देना है। स्क्रू ड्राइवर, अब इसे पीछे का बैक साइड का नट खोल रहे हैं। बैटरी निकाल दे रहे हैं इसका। यस, बैटरी। उसके बाद जितने भी स्क्रू है सबको खोलना है। ये रहा इसका डिग्री राइटर। उसके बाद ये हिंच के ऊपर का नट है। ये सारा निकालना होगा। ये हार्ड डिस्क हो गया, ये वाईफाई चिप, ये रैम। हार्ड डिस्क निकालना होगा। हार्ड डिस्क को निकालते हैं। ये रहा हार्ड डिस्क। नट को यहाँ रखते हैं। ये वाईफाई चिप है। इसे ओपन करते हैं। ये रहा मेरा ओपनर, जिसे कहते हैं ओपनर। यहाँ पे ये लॉक है, इसलिए थोड़ा आराम से करना है। ज़्यादा जोर से करने से ये टूट जाता है। क्या सेम उस साइड से, उसी टाइप से इस साइड से है। हल्का हल्का प्रेस करना है और ये आ जाएगा इधर। जय श्री राम। कड़ाक। ये जो है यहाँ पे ये लॉक है, इस लॉक को धीरे धीरे करके दबा देना है, सारा ये खुल जाएगा। बस हो गया। हाँ, तो मेन बेसिक प्रॉब्लम जो है इसका,
इसका मेन प्रॉब्लम बेसिक ये है, ये सीमॉस लिथियम, जिससे हमारे एलन भैया अपने टेस्ला की कार में यूज़ करते हैं, ये डिस्चार्ज हो जाने की वजह से ये बीप मार रहा है। तो इसे हम चेंज कर देंगे और ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये ओल्ड लिथियम सेल, अब इसी के जगह हम नया लिथियम सेल डाल रहे हैं। तो देख रहे हैं ये लिथियम है, इसी में से एक निकालेंगे और अभी आपके सामने इसमें एक डालेंगे। ये देख लिया आपने लिथियम, लगा दिया लिथियम। उसके बाद फिर अब इसे जैसे था उसी टाइप से पैक करना है। तो बेसिक प्रॉब्लम यही होता है, लिथियम सेल डाउन हो जाने की वजह से होता है, जो इसका कैपेसिटी होता है वो नहीं ले पाता है, जिसकी वजह से ये बीप करता है। फिर से ये हो गया पावर का, इसे लगा दिए, इसे अच्छी तरह से लगाना है। यह इतना छोटा है, हाथ से पकड़ भी नहीं पा रहे हैं। और ये हो गया टच पैड का, अब इसमें बैटरी लगा रहे हैं, चेक कर लेते हैं। अब इसमें हार्ड डिस्क मैंने नहीं लगाया है, सिर्फ ऐसे चेक कर रहे हैं। अब कोई बीप नहीं दे रहा है, यही चेक करना था। तो आइए इसमें सारा चीज़ चेक डालते हैं। हार्ड डिस्क वाईफाई चिप पूरा कंप्लीटली पैक करके फिर ऑन करते हैं। सॉरी, मैंने बैटरी थोड़ा टेढ़ा लगा दिया है, मतलब अच्छे से फिट नहीं हुआ, जिसके कारण ये। बाकी थारा भाई जो है ना, घने इंजीनियर है। इंजीनियर बोले तो डिग्री, डिग्री बोले तो विदाउट कॉलेज है बी नॉलेज। ये हार्ड डिस्क है, जैसे खोला था वैसे ही लगा रहे हैं इसे, ठीक है। ये इधर जस्ट ये हो गया। अब यहाँ पे एक नट लगा देना है। मेरा स्क्रू ड्राइवर इधर गिर गया। वीडियो पूरा देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा। अगर स्किप करोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। इसमें एक दो चीज़ और है जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। ये पूरा कंप्लीटली ऑन करके, ये हो गया वाईफाई का वायर, यहाँ हो गया ब्लैक, ये देख सकते हैं। ये लॉक बना हुआ है, ये इसमें आएगा, वाइट वाला इसमें आएगा। और बस यहाँ पर इसे लगाना है और प्रेस कर देना है, और उसी टाइप से इसे
हो गया ये डन। अब एक नट यहाँ लगा देना है। ये छोटा सा नट यहाँ है। यहाँ हिंज का नट टाइट कर देते हैं, क्योंकि आगे कीबोर्ड सेट करने से पहले, नहीं तो अगर जोर से ज़्यादा प्रेस हो गया तो फिर ये टूटने का डर रहता है, इसीलिए हिंज का नट पहले लगा दे रहे हैं। लेकिन और नट कहीं रखे हैं हम लोग, वीडियो बंद है ना। छोटे छोटे नट लगेगा। नट वीडियो चालू है पहले। ये लग गया हिंज, हिंज का नट। उसके बाद हम लगा रहे हैं अपना ये डीवीडी राइटर। ये कीबोर्ड का एक दो बटन मेरा फंस रहा है, इसे भी साफ कर दे रहे हैं थोड़ा, ये सही हो जाए तो हो जाए, वरना विदाउट कीबोर्ड के भी चलेगा, नो डाउट। सॉरी, इसमें मैंने नट लगाया ही। इसमें 3 स्क्रू लगेंगे, 1 2 3। अब ये कीबोर्ड लगा रहे हैं इसमें। हो गया कीबोर्ड सेट। अब लगा रहे हैं इसमें बैटरी नट, 2 बच गया है, एक इस जगह लगेगा और एक इस जगह। अब लगेगा इसमें बैटरी। अब करेंगे इसे ऑन। कीबोर्ड खराब है इसका। लाइक रुक जा रुक जा, रुक। जस्ट 1 मिनट, वीडियो रोकना। तो आइए इसे ऑन करते हैं कंप्लीटली। अब देख रहे हैं कंप्लीट। ये जो आ रहा है प्रॉब्लम, ये कीबोर्ड का मेरा बटन थोड़ा खराब है, इसलिए इसके कारण से आ रहा है। अभी इंटर यहाँ दबा दिए, स्टार्ट नॉर्मली विंडोज
यार अब ये कंप्लीट ऑन होगा और एक बार भी आवाज़ नहीं होगा, एक बार भी बीप का प्रॉब्लम साउंड नहीं आएगा। थैंक यू वीडियो को पूरा देखने के लिए। मेरे